ई ए हाँ एंड डबल ई हाँ दोनों सेम साउंड करेंगे। किसके लिए सेम साउंड करेंगे? ई के लिए, बड़ी ई के लिए। ये ई। ठीक है। हम्म, यहाँ पे हम्म, सी हम्म, अब बजेगा, मैं कैसे लिखना है तो वैसे बजेगा सी। हम्म। और 30 बटा होता है ना, पहले आप इसको बेटा एक बार पढ़िए। पढ़ूं? हम्म, सी टी, इसे सी टी के बाद फिर ई के पास आप बता दो। ईट ईट। बेटा, ई ए से ई ट हाँ ईट। तो ली पॉली पानी फा है, लीफ। पॉली हम्म, मुझे रीड रीड वेरी गुड। ये माँ होता है, माँ यम से माँ होता है। और तो बताऊं कि मीट मीट वेरी गुड। ये यहाँ पर आ जाएगा सी। इसे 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 हम्म, यहाँ पे हीट हीट हम्म, सी हम्म, और आपका आ जाएगा फीट फीट हम्म, बी यहाँ पे बी से बी बी से हम्म, बी। हम्म, और यहाँ पे आ जाएगा हम्म, डी से ड तो डी पर डीप। ये ये हम्म, ई यन से न होता है ना तो नी ड नीड। वेरी गुड। और यहाँ पे सी पर सीप। वेरी गुड।